दोस्तों नमस्कार। नमस्कार। नमस्कार तो सर आपके कौन गाँव थो आप मन? डांडे सरा। डांडे सर। हाँ डांडे सरा। और आप मन के का नाम है? घनसो। घनसू हाँ साहू। साहू। अच्छा, तो आप मन ला का समस्या रही से आप मन ला? वो समस्या तो रही से मतलब खांसी ज़्यादा रही से। हाँ और फिर कमजोरी रही से। हाँ। हाँ और हाथ गोड़ में दर्द वरद था हाथ इसका? गोड़ में गांठ गांठ में दर्द भी रही से। हाँ, हाँ जोड़ जोड़ में दर्द हाथ हाँ। पैर। तो अभी आप मन का दवाई उपयोग करत रहे हो? वो अब दवाई ला का करवेगा कि ठीक है दवाई खाते रहे हो। बाहर से? हाँ बाहर के। और अभी हमार में का दवाई खा तेला देखा? ये अभी तुहर में देते दी मला खात हूँ। हाँ, कवच प्रास खात रहे और नेटसियम और खांसी के लिए कफ नहीं हाँ है नहीं। हाँ, तो इला खांसी- कितना दिन होगा उपयोग करा थे? ये ला यार 8-10 दिन हो गए। 8-10 दिन। हाँ और अभी ये उपयोग करे के बाद अभी कैसे लगा थे? अभी तो ठीक लगत है। ठीक लगत? बढ़िया। सब दवा में तो मारे छी अभी का। हाँ हाँ। हाँ तो जो दर्द रही थे कम हुई से? हाँ कुछ कम है दर्द है। और खांसी वांसी माढ़ी? खांसी घोलो मारे थे। हाँ हाँ ठीक ठीक। तो हमारा वो आदमी मन ला का संदेश देना चाहबे कि ये उपयोग करके ठीक होई हो मन हा? आए और दूसरा मन हा कोई इसने समस्या सवे हाँ हाँ ते मन ला उपयोग करी तो मन ला का बोलना चाहबे? हाँ तो उपयोग करे तो जैसे हम हाँ खाद पिया था हम अच्छा लगी से वही बोल जी। हाँ हाँ ठीक ठीक।